आपका स्वागत करते हैं इस 2-in-1 ग्रेवी मशीन में। सबसे पहले तो ये आपके सूखे गीले सभी तरीके के मसाले कॉमर्शियल जो छोटे व्यापारी हैं उनके लिए है, और जिनको आपके 50 से 20 किलो तक पीसना है 1 घंटे में, चाहे वो आपका सूखा गेहूँ हो, मसाले हो, सभी तरीके के गीले आइटमों में आपके चटनी के लिए, ग्रेवी के लिए कोई भी आइटम आप पीसना चाहो तो पीस सकते हो, वो भी बिना कोई प्रॉब्लम के। और इसका ये आसान से इंटरफेस है, ये देखिए, ये है जैसे इनमें अलग अलग तरीके की जालियाँ हैं, जाली सेट है, ये देखिए, जैसा आप चाहो वैसा पीस सकते हो। और आज मैं इसमें गेहूं का डेमो देने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो अपन जो है ये जाली लगाना सीख लेते हैं। इसमें ये बिल्कुल आसान सा है, सीधी लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। ये देखिए, ये इसका गाला है, जो इधर करोगे ये इधर मतलब आपके जो है क्लॉकवाइज घुमाओगे, इधर इधर मारो, ये देखिए, ये क्लॉकवाइज घुमाओगे तो ये आपका जो है नीचे से गाला खुल जाएगा। ये देखिए, ये एंटी क्लॉकवाइज, तो ये बंद हो गया ये, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं गणेश जी का नाम लेकर के। जय श्री गणेश। ये लगा दिया मैंने इसका हॉपर। और ये कर दी मैंने मशीन स्टार्ट। ये इसका गाला है, इसका डेमो इस करके पूरा रेडी हो चुका है। ये देखिए, पोज मारते बन चुका है। और आप जैसा चाहो वैसा कर सकते हो, जैसी आप जाली लगाओगे वैसा। और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को। और आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वीडियो में आपको मेरा मोबाइल नंबर मिल जाएगा। गाइस, आज हमारे साथ मेरे एक फ्रेंड हैं जिनका नाम भी चमन सिंह है, मेरी सेम राशि के हैं। इन्होंने आज कैमरामैन का काम किया है। आज हमारे जो फ्रेंड थे दिलकुश बना, वो किसी काम में लगे हैं। तो थैंक यू सो मच चमन जी, धन्यवाद। धन्यवाद। और आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमसे कमेंट में बात ज़रूर कर सकते हैं, और मैं अपने मोबाइल नंबर वीडियो में दे ही चुका हूँ, आप लोग देख सकते हैं। थैंक यू। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।